थैंक्स। कैसा लग रहा है अब आपको थेरेपी सेशन के बाद? हाँ सर, बहुत अच्छा लग रहा है। अभी तक मैं मतलब ऐसे झुक के बैठता था तो अच्छा लगता था, लेकिन अब सीधा बैठने में ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। अब टेढ़े बैठता हूँ तो मतलब कंफर्टेबल नहीं लगता थोड़ा। डिस्कम्फर्ट होता रहा था वो कैसा हुआ? हाँ, अब ठीक है, अभी सही हो गया? सही है। और कोई प्रॉब्लम, लो बैक पेन में कोई प्रॉब्लम आ रही है? नहीं, अभी तो सब ठीक है। नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं? अभी बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा।